न्यू वीडियो आपके सामने लेकर आया हूँ। आज हमारे पास पल्सर BS6 मॉडल हमारे पास आया है दोस्तों। इसमें प्रॉब्लम हो रहा है, टिक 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 साउंड हो रहा है। देखिए दोस्तों, मैं चाबी ऑन करता हूँ, ऑन करके आपको स्टार्ट मार के दिखाता हूँ। देखिए दोस्तों, साउंड कैसा हो रहा है। दोस्तों, इस साउंड को जेन्युइन कैसे करते हैं आपको बताएंगे इसी वीडियो पर। हमारी वीडियो में लास्ट एंड तक बने रहिए, पूरी शॉर्ट वीडियो बनेगी। एडजस्ट कैसे करते हैं बताते हैं आपको। देखिए दोस्तों, हमने टेपिट एडजस्ट कर दिया है। अब साउंड आपको सुनाते हैं। देखिए दोस्तों, साउंड पूरा स्मूथ हो चुका है, देख सकते हैं ना। साउंड पूरा हमारा जेन्युइन आ चुका है। अब यहाँ पर देखिए ट्यूनिंग नहीं रख रहा है। ट्यूनिंग कैसे एडजस्ट करते हैं आपको बताएंगे।